मॉर्निंग क्लास, वेरी गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग, प्लीज टेक योर सीट, टेक योर सीट, हाउ आर यू ऑल? फाइन, वेरी गुड, सी मैम इज ऑल्सो वेरी फाइन, यू नो मैम इज हियर टूडे, मैम आज यहाँ पे आई है टू शेयर विद यू अ वेरी इंटरेस्टिंग थिंग, एक बहुत ही मजेदार बात मैं आपके साथ में शेयर करने आई हूँ, ओके आप सुनना चाहते हो? वेरी गुड, ओके. You know, my dear students, yesterday night, कल रात, I went to a fair. मैं एक मेले में गई थी. Yes, ma'am, went to a fair. Okay, now tell me, how many of you have seen a fair? आप ऐसे कितने बच्चों ने मेला देखा है? कितने बच्चों ने देखा है? Raise your hands. Whole class, complete. सबने देखा है. हम enjoy करते हैं ना वहाँ पे कितना? क्या-क्या देखते हैं हम लोग मेले में जाके? Yes, swings. Seesaw, very good. Toys shop, I know that, which is very important for you. आपके लिए वो बहुत important होती है. Yes, and there are a lot of things to eat. Very good. So, ma'am also went there and I saw so many swings there, right? So many stalls there, toys and sweets, sticky, burger, a lot of things that place. But I was not alone. मैं अकेली नहीं गई थी. I have with me two of my friends. मेरे साथ मेरे दो और friends गए थे. Yes, Shan and Pihu. We were three there. हम वहाँ पे तीन लोग थे. कितने थे? Three people थे. But पता आपको क्या हुआ? That I felt very hungry. मैं आपको वहाँ जाके बहुत भूख लगी. But I purchased 6 chocolates. लेकिन मैम ने पता है क्या किया? 6 chocolates वहाँ पे purchase की. अब प्रॉब्लम क्या थी? 6 चॉकलेट्स हम लेने वाले 3 पीपल. मैम कंफ्यूज हो गई कि कैसे डिवाइड करेंगे इक्वली ताकि हमें फाइटिंग भी ना हो और हम इक्वली शेयर कर लें. यस मैम ने क्या किया? यस यस. सो टुडे विल ट्राई टू अंडरस्टैंड दैट व्हाट इज डिविजन. मैम आपको बताएगी मैम ने उन 6 चॉकलेट्स को 3% में कैसे डिवाइड किया. राइट, सो एवरीबॉडी लुक हियर, आपको बहुत मजा आएगा देखकर इसमें. आई मी माय वन फ्रेंड पीहू एंड माय अदर फ्रेंड इट्स शान. यस, सो वी वर 3 देयर. राइट, सो यू नो व्हाट वी डिड. Out of 6 chocolates, first I took 1, ma'am ne chocolate liya, then I gave 1 to Pihu, ek humne Pihu ko diya, then again I gave 1 to Shan, phir se Shan ko diya, right, 1, 2, 3 chocolates humne divide kar liya, abhi total kitna tha, 6 tha, so 6 minus 3, how many left, it is 3 chocolates, abhi humne 3 mein se divide karna tha, again I repeat that. One chocolate I took. One chocolate I gave to Pihu. Again, one chocolate I gave to Shan. Again, it is 3. 1, 2, 3. And 3 plus 3, kitna hota hai? 6. So, just like that, I divided my 6 chocolates equally among 3 people. 3 logo mein barabar barabar ma'am ne 6 chocolates ko is tarah se divide kiya. Now, we were happy. Ab hum bahut khush hain. Okay? Okay. Then, you know, again, we started roaming in the fair. हमने और बहुत मजेदार चीजें देखी वहां पे. वहां पे एक बहुत बिग जोकर था और हम जोकर के साथ में खेले. बहुत देर खेले, बहुत देर खेले हम. हम खेलते खेलते बिल्कुल टायर्ड हो गए थे. वी फेल्ट सो टायर्ड. अब हम इतने थक गए थे कि हमारा मन था घर आए. बट बिफोर दैट फिर से भूख लगी. राइट, देन अगेन I purchased, I bought oranges. Yes, और वो मैम का favorite fruit है. What? Orange. मैम ने oranges purchase किए. Then मैम purchased how many? 12 oranges. मैम ने फिर से 12 oranges purchase किए. Okay. Again, the same problem. But then I told to Pihu. मैंने पीहू को बोला कि उसको डिवाइड करो इक्वली. देन यू नो व्हाट पीहू डिड? पीहू ने क्या किया? देखो जल्दी से कितना मजा आया आपको देखकर. मी पीहू एंड शान
कितने पीपल थे बच्चों? थ्री पीपल. सो आउट ऑफ 12, 12 में से सबसे पहले मार ने लिया, देन पीहू, देन चार, कितने हो गए? 12 माइनस 1, 2, 3, हाउ मेनी लेफ्ट? इट इज 9. अभी 9 ऑरेंजेस बचे थे. अगेन आई रिपीट, अगेन वी रिपीटेड सेम, अगेन वी रिपीटेड 9. 1 man, 1 pihu, 1 chan. Then 9 minus 1, 2, 3. How many oranges left? Very good. 6. Again, 1 man, 1 pihu, 1 chan. So, how many left? 6 minus 3. It is 3. Easy tha na, divide karna? Yes, it was so simple. Again, out of 3 oranges, 1 me, 1 pihu, 1 chan. So 3 minus 3. Then we finished all the oranges. Sorry, oranges finished. We got equal oranges. Sabko barabar barabar oranges mile. Okay. Okay, see. Ab jaldi se yahan dekho. Total oranges were 12. Speak after ma. 12. Kitne persons mein divide karne the hame? 1, 2, 3. 3 persons में हमें डिवाइड करने थे. सो 3 से हम बेटा, ये होता है डिवीजन का साइन, डिवीजन का सिंबल. 12 को हमने 3 से डिवाइड किया, राइट? सो हाउ मेनी टाइम्स वी गॉट इक्वल फ्रूट, इक्वल ऑरेंजेस? 1 टाइम, 2 टाइम, 3 टाइम, 4 टाइम. हाउ मेनी टाइम्स? 4 टाइम्स. सो व्हेन वी डिवाइड 12 बाय 3, so speak all of you, table of 3. 3 ones are 3, 3 twos are 6, 3 threes are 9, 3 fours are 12. So 3 fours are 12, it is 0. 4 will be here. Hum aise bhi problem ko short out karte hain, right? Ye tarika hai, aapko clear hua? Aur hum isko is tarah se bhi short out karte hain. This is we call division. और ये डिवीजन का सिंबल होता है, ये आपको याद रखना है. जस्ट लाइक हमने एडिशन किया है, सब्ट्रैक्शन किया है, मल्टीप्लिकेशन किया है, सेम एज ये डिवीजन है. अंडरस्टूड? सबको क्लियर हो गया है? वेरी गुड. ओके, नाउ यू ऑल लुक एट द बोर्ड. सी बेटा, सी स्टूडेंट्स, नाउ इट्स मैम्स टर्न. यू ऑल विल लुक हियर और जल्दी से मैम की एक और प्रॉब्लम को आप शॉर्ट आउट करो. Now I have 8 pens. How many pens? 8 pens. And we are 4 friends. A, B, C and D. A, B, C, D are friends. 4 friends. We have 8 pens. And we have to divide all the pens equally among 4 people. 4 logon mein hame ye 8 pens barabar barabar baante hain. Ab hum kya karenge? Yes, wahi karenge. सबसे पहले 1 पे ए को दिया, वेरी गुड. बहुत अच्छे. बी को दिया, सी को दिया, डी को दिया, वेरी गुड. कितना हुआ? 4 हो गया ना टोटल. देन 8 माइनस 4, इट इज 4. अगेन 4 पेन्स को हमने फिर से डिवाइड किया. 1 टू ए को 1 दिया, बी को 1 दिया, सी को 1 दिया एंड डी को 1 दिया. अभी 4 बच्चे थे लेफ्ट में से. 1, 2, 3, 4 वी ऑलरेडी गिवन. 4 माइनस 4 इट इज 0. सो इट इज 8. 8 पेंस को हमने कितने पीपल में डिवाइड किया है? हाउ मेनी पीपल्स आर देयर? 1, 2, 3, 4. देन वी डिवाइड 8 बाय 4. 4 वन आर 4, 4 टू आर 8, वेरी गुड. एंड वी सब्ट्रैक्ट दिस, 8 माइनस 8 0. सो 2 टाइम्स हमने पेन्स को इक्वली डिस्ट्रीब्यूट किया है. क्लियर हो गया? सो दिस इज द आंसर. इज देयर एनी प्रॉब्लम यू मे आस्क? यस, ओके, नो प्रॉब्लम. सो नाउ आई एम गिविंग यू फ्यू सम्स एंड यू विल सॉल्व योर सेल्फ, राइट? ओके, सो इफ अलाउड इन योर डेमो क्लास दैट आप कुछ रियल ऑब्जेक्ट्स ले जा सकते हो, रियल थिंग्स ले जा सकते हो, तो यू टेक विद यू, इट विल बी गुड. ये बहुत अच्छा इम्पैक्ट पड़ता है इंटरव्यू पर जब आप कोई रियल ऑब्जेक्ट्स के थ्रू
पढ़ाते हैं, क्योंकि रियल ऑब्जेक्ट्स क्लास में लाइक नोटबुक्स है, पेन्स है, पेंसिल्स है, रेजर्स है, आप उसको लेके एक्सप्लेन कर सकते हो, राइट। बट कॉमेंट था कि वहां पे कुछ चीजें नहीं होंगी ना, तो हमें कैसे मिलेगा ये सब, हम कैसे कोई एड दिखा सकते हैं, बच्चों को एक्सप्लेन कर सकते हैं। सो आई मेड दिस वीडियो सिंपली इन दिस मैनर। बट अगर पॉसिबल हो तो छोटे बच्चे होते हैं और हमारे पास मटीरियल होता है, उससे बच्चों को ज्यादा अच्छे से एक्सप्लेन होता है। तो दिस वॉज अ वीडियो ऑफ डिविजन, हाउ यू कैन एक्सप्लेन डिविजन to very smaller kids like class 1 and 2. Okay, thank you very much.